नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पिजन्स गुरु अम्बाला में। तो दोस्तों, काफ़ी टाइम से मेरे कुछ फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमारे कबूतरों में दोबारा बीमारी आ रही है और वो बीमारी सूखे की नहीं है, वो बीमारी खांसी की है। कबूतर बहुत ज़्यादा खांस रहे हैं। पहले खांसते हैं और फिर बाद में खाना का सारा जो दाना वो खाते हैं वो बाहर निकाल देते हैं और फिर उनको सोखा लग जाता है, तो उनके काफ़ी कबूतर नुकसान हो रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो बीमारी है, सबसे पहले तो इसके लिए क्या प्रिकॉशंस हमें रखनी चाहिए मैं वो बताता हूँ। सबसे पहले तो आप अपना का जो दाना है, खाना है इनका, जो आप वो इनको साफ़ सुथरा डालें। बेसिकली जो इसमें हम कनक डालते हैं, जिसको गेहूँ बोलते हैं, वो साफ़ सुथरा डालें। और दूसरा, इनको पानी साफ़ रखें, क्योंकि गले में अगर कोई चीज़ इनके रह जाती है, फंस जाती है, तो ही इनको खांसने की प्रॉब्लम आती है। तो जो भी कबूतर आपका खांस रहा है, सबसे पहले उसको आप अलग कर दें। वैसे तो बीमारी इतना तेज़ी से फैलती नहीं है, फिर भी आप सेफ्टी के लिए उसको अलग रख दें। तो दोस्तों, मेरा ये कबूतर है, इसके खांसने की आप आवाज़ भी सुन पा रहे होंगे। तो ये मेरा मलवई नर है और ये भी जोड़े में है, तो इसको प्रॉब्लम हो गई है। मेरे 2-3 कबूतरों को खांसने की दिक्कत हो गई थी और मैं सिरप लेके आया था दोस्तों। आगे आगे मैं आपको वो सिरप दिखाऊंगा भी और कैसे देना है ये भी बताऊंगा। तो मेरे उनको प्रॉब्लम हो गई थी, वो सभी ठीक हो गए हैं, अब ये रह गया है। तो मैं इसको भी वही सिरप दूंगा और कैसे देना है, किस प्रकार से देना है, वो सभी मैं आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, यही वो बेनाड्रिल की शीशी है और आपने इसको देना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ आप मार्केट से जाएंगे, आपको सिर्फ ये 10 रुपए का ऐसे ये ड्रॉपर आपको वहाँ पे मिलेगा। ऐसे आपने ड्रॉपर को ऐसे ढक्कन पे भी इजीली वो लग जाएगा, आप इसको ऐसे परमानेंटली सेफली रख भी सकते हैं। तो आप इसमें जो बेनाड्रिल है, आप ड्रॉपर को ऐसे करके, अभी इसमें दवा कम है, आप इसको ऐसे करके एक ड्रॉप ले लेंगे। जैसे देखिए दोस्तों, एक ड्रॉप आपको शो हो रही है, तो एक ड्रॉप आप इसको ले लेंगे और अपने कबूतर को पकड़ के देना कैसे हो मैं बता देता हूँ आपको। आपने इसको ऐसे पकड़ना है और ये ड्रॉपर उसको, ये जो ड्रॉपर है इसको एक बूंद में ऐसे दे देना है। आप उसको ऐसे दे दीजिए, सिर्फ एक ड्रॉप देना है, सुबह और शाम एक ड्रॉप देना है इसको खाना खाने के बाद। उसके बाद आप इसको थोड़ा पानी भी पिला सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो बेनाड्रिल का सिरप है ये बहुत ही इफेक्टिव है और ये आपको 2 या 3 दिन में आपके कबूतर को बिल्कुल ठीक कर देगा। तो दोस्तों, थैंक यू सो मच। अब प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। आप मेरे चैनल को बहुत ही कम सब्सक्राइब करते हैं, जिससे कि मैं वीडियो आजकल बहुत कम डालने लगा हूँ। आप जितना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उतना ही मैं मोटिवेट होऊंगा और अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आऊँगा। थैंक यू।